कामधेनु गोजवादी क्वाथ सिरप एक बहुत ही असरकारक औषधि है। ये गोजवा, मुलहट्टी, सौंफ, मुनक्का, अंजीर, अडूसा, जूफा, लेसवा, खुबकला, हंसराज, गुलबनफशा, छोटी कटेरी, खत्मी, खुबाजीत, उन्नाव, काली मिर्च, चीनी आदि को मिलाकर बनाया जाता है। इस नुस्खे को यूनानी में जोशांदा के नाम से जाना जाता है। कामधेनु गोजवादी क्वाथ सिरप नजला, बार बार छींके आना, जुकाम, खांसी, ज्वर, प्रतिशाय आदि को दूर करती हैं। कामधेनु गोजवादी क्वाथ सिरप 1 चम्मच दिन में 3 बार गुनगुने पानी के साथ सेवन करें।